वालेकुम। ये एक न्यू 7 kg की मशीन आई है सेल के लिए। ये भी 7 kg है। इसका ऊपर से मैं रिव्यू देता हूँ। ये बिल्कुल साफ़ सुथरी मशीन है। पैनल वगैरह भी साफ़ है। इस पर पन्नी चढ़ी हुई है गालिबन। हाँ, ये पेपर चढ़ा हुआ है इसके ऊपर भी। इससे पहले भी मैंने जो दिखाई थी वो 7 kg की थी। इसकी भी डिस्क्रिप्शन में मैं बता दूंगा कितने की है। ये डायरेक्ट ड्राइव है, साइलेंट मोटर है, बड़ी ज़बरदस्त मशीन है। और ऊपर से भी दिखाता हूँ। अंदर से मैं इस वजह से नहीं दिखा सक रहा हूँ क्योंकि इसके ऊपर ये पेपर चढ़ा हुआ है। थोड़ी पैक की हुई है डस्ट वगैरह से बचने के लिए। बाकी अगर कोई भी परचेज़ करने के लिए आता है तो इंशाल्लाह इसका पूरा साइकिल भी चला के दिखाएंगे। और इंशाल्लाह जो इसके ऑपरेशन होता है वो भी चला के दिखाएंगे। ये बैक साइड से ये यूज्ड मशीन्स हैं, लेकिन वैसे ही 95% 99% VIP मशीन है, यानी कि रिलायबल मशीन है, फर्स्ट क्लास, कोई फॉल्ट नहीं है, बिल्कुल 110% आप इसको कह सकते हैं। ज़बरदस्त है हर तरफ से। अच्छा, ये है VIP, तो मैंने आपको बता दिया। इंशाल्लाह चेक भी कराएंगे। इंशाल्लाह जितने भी न्यू वीडियोस आएंगे, इंशाल्लाह जो भी सेल होने के लिए मशीन आएगी मैं आपको ज़रूर वीडियो दूंगा। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए दूसरों को भी। इसका एड्रेस वगैरह भी मेंशन कर दूंगा जहाँ ये वॉशिंग मशीन हमारे यहाँ पड़ी है। और इंशाल्लाह नेगोशिएबल है और बहुत ज़बरदस्त चीज़ इंशाल्लाह हम आपको देंगे हमेशा। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो तक इजाज़त दीजिए। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।